हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? आप सभी लोगों को पहले मेरे प्यार भरा प्रणाम। आशा उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया। तो दोस्तों, मेरा नाम अवनीविष्ट और मेरे गांव का नाम राजगांव, जो कि टिहरी जिले के विलंगना ब्लॉक में पड़ता है। बाकी दोस्तों, नाश्ता पानी भी मेरा हो गया है और टाइम 7 बज रही है और ब्लॉग की शुरुआत होती है सुबह के 7 बजे से। तो अब जाती हूँ खेत की तरफ। बाकी दोस्तों, पहले दिखाती हूँ आप लोगों का आज का मौसम, फिर करती हूँ आगे ब्लॉगिंग की शुरुआत। बाकी दोस्तों, स्वागत है आपका देवभूमि उत्तराखंड की इन सुंदर सी वादियों में और इन डांडी कांठियों में। तो देखिए मेरे गांव का सुबह सुबह का नज़ारा। अभी जा रही हूँ मैं फ़िलहाल खेत में और उसके बाद जाना है मुझे गढ़ में। हेलो दोस्तों, तो अभी जा रही हूँ मैं खेत में फ़िलहाल और उसके बाद जाने मुझे गढ़ में ये सामान देना है, गेहूँ का कट्टा। बाकी दोस्तों, नाश्ता पानी भी हमारा हो गया है और अब जा रही हूँ नलवांग करने, मतलब वो चिलाऊ थी जो, उसे साफ करने। आधा खेत मेरा बच रखा था उस दिन का। एक खेत था सबसे बड़ा वाला, वो मैंने आधा इधर से आधा उधर से साफ किया था और आधा बच रखा है बीच में। तो अभी जाती हूँ वहाँ, उसके बाद जाना है मुझे गढ़ में। हेलो दोस्तों, देखो दीदी बहुत किसान, दीदी ने आधा खेत साफ कर दिया। मैं आ रही हूँ अभी खेत में। देखो वो कट्टा मैंने वहाँ पे रख दिया, आप ले जाऊँगी उसे गढ़ में बाद में। हेलो दीदी। याक देखा तो इंदरा न गोफन इंदरा न छा। देखो दीदी को आ रही बहुत शर्म होनी दीदी। तो गोफन कर रन जानी वाल फाड़ देगा तक उस सोना की मात इन लगे भुनो कर। तो अभी जा रही थी मैं गढ़ में और मैं आ गई हूँ गढ़ से वापस। तो देखो अभी मैं वापस आ रही हूँ गढ़ से और अब जाना है मुझे फिर से खेत में। तो जितना होगा टाइम, अभी तो 10 बजे नहीं है, 10 बजने वाले 10 मिनट बाकी हैं। तब तक करती हूँ खेत का काम। उफ, अंजलि माँ क्या है टोकरी करी याक चिलोनी छोड़ी बीच भांडी। को काट बल बाड़ बल मेरे घाणी बड़ा भी छा। अंजलि माँ आज सुबह 6 बजे बेटी आए। उफ, धन्य हो इन जनता के। बहुत ज्यादा तब जहाँ 6 बजे आए 12 बजे कैसे चिपली चिपली। अच्छी हम तो उन फोन नहीं दिया था, हम तो उन फोन दिया था और नुकारी ठाठा है 6 बजे का 12 बजे जाना। हाँ आवा तो मैं 1 बजे आया। 6 बजे आई थे 12 बजे डोक नहीं साई पूर काजो पूर डोक नहीं सके जो अंजलि मां सुन लापड़ी एंदा पांडवा। बाकी दोस्तों देखो, खाना पीना खा के हम सो गए थे और उसके बाद अभी आ रही हूँ मैं खेत में। देखिए 4 बजने वाली है और मैं बहुत ही आलसी हो गई हूँ, उस खेत को साफ नहीं कर पाई अभी। देखती हूँ अभी शायद कर सकूँगी तो। बाकी दोस्तों देखो, इधर से तो मैंने पहले वाले दिन साफ कर दिया था और इधर से किया आज इतना सुबह, और अभी शाम के लिए इतना वहाँ से वहाँ तक, और उधर से आगे को मैंने पहले दिन किया था उससे पहले दिन। तो देखिए आप छूट रखे हैं यहाँ बीच में, तो शायद कर पाऊँगी इसे साफ। अभी ऐसे में तो बहुत कम दिख रहा है, लेकिन काम करते टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। वो देखो किलो का नहीं वो पाना
मेरी बरखा अच्छी अभी ये हाँ अच्छी ए लकी तो अंजलि को घर वेगी नजदीक अंजलि मन लापत हो या फोन था मेरे गाल